हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आप सभी को हमारे तरफ से हैप्पी दिवाली। माँ लक्ष्मी आप सब पे सब कृपा, असीम कृपा बनाए रखे। कभी कभी हम इंसान को फैसला लेने में देर हो जाती है, चाहे वो किसी भी चीज़ का फैसला हो। सही समय पर डिसीजन न लेने से काफ़ी समझ में आता है, सोचते हैं तो लगता है कि हमने कोई फैसला लेने में देर की है। जैसे मैं अपने काम पर ही बोल रही हूँ। जैसे मैं अपना बुटीक चला रही हूँ, पार्लर है हमारा, तो एक छोटा सा रोज़गार सेटअप किए हूँ। एक दिशा नहीं मिल पाता है, इंसान सोचते रह जाता है क्या करना है, क्या सही है, क्या करना है। एक उम्मीद पे खड़ा रहता है। तो मैं ये कहना चाहती हूँ कि ये डिसीजन लेने में मैंने काफ़ी देरी की, चूँकि ये तो हमारा बहुत पहले का डिसीजन, लेकिन हमें कोई रास्ता नहीं मिल रहा था कि मैं क्या करूँ। कुछ तो करना चाहती थी। पहले तो मैंने बहुत सारे कंपटीशन दिए, तैयारियाँ की, एग्ज़ाम्स दिए। कहीं सक्सेस ना होने के बावजूद फिर मैं इस लाइन में आई, चलो अपना ही कुछ बिजनेस सेटअप किया जाए। इसलिए तो मैं ये कहना चाहती हूँ कि कम से कम चाहे वह बच्चे हों, पढ़ाई के लिए एक सही समय से निर्धारित समय कर ले कि हमें क्या करना है, या पढ़ाई के क्षेत्र में कोई सर्विस पाना चाहते हैं तो उनको अभी से ही तैयारी करना चाहिए। या फिर कोई महिलाएं हैं घर के कामों में उलझी, उनको कुछ करना चाहती हैं तो वो भी एक डिसीजन ले कि नहीं, मुझे काम करके कुछ ना कुछ अपने लिए कुछ करना है, क्योंकि ज़िंदगी में अपने लिए जीना बहुत ज़रूरी है। हम भारतीय महिलाएं में क्या है कमी कि अपने लिए कम, घर परिवार के लिए ज़्यादा जीते हैं। तो घर परिवार भी हमारे लिए एक प्रमुख अंग है। अगर हम ना हो तो घर परिवार चलेगा कैसे, कौन देखेगा। उसी में भी अपने लिए भी थोड़ा सा समय निकाल के, अगर आपकी इच्छा है कुछ बिजनेस करने का, कुछ जॉब करने का, किसी भी तरह का, मेरे कहने का मतलब है कि वो डिसीज़न सही समय से लें आप, ताकि देर ना हो। क्योंकि कभी कभी मुझे ऐसा लगता है कि मैंने ये डिसीज़न लेने में काफ़ी देर कर, क्योंकि आज का जो कंपटीशन हो, चाहे वो एजुकेशन हो, चाहे बिजनेस हो, चाहे ब्यूटिशियन हो, बहुत ज़्यादा कंपटीशन हो गया है। तो एक निर्धारित डिसीज़न ले लें अपना कि हमको ये करना है, फिर उस पर अपना काम चालू करना शुरू कर दें, तो ये ज़्यादा बेटर रहेगा। कुछ ना कुछ आज के डेट में जैसे भागदौड़ की ज़िंदगी है हमारी, कुछ ना कुछ करते रहना चाहिए, बिज़ी रहना चाहिए, दिमाग में टेंशन ना पाले, खुल के जिए। ऐसे अपने छोटे छोटे घर से भी कुछ महिलाएं काम करती हैं, बाहर भी निकल के, जिसको जैसे सुविधा है वो अपना वैसे काम करे, ज़्यादा बेटर रहेगा। क्योंकि घर में बैठे बैठे तो बहुत सारी कमियां निकलती हैं, बहुत सारे टेंशन होते हैं, कितना कोई घर का काम करेगा, कितना क्या करेगा। तो अपने लिए भी, जब आजकल की महिलाएं तो एजुकेटेड होती है, पढ़ी लिखी होती है, तो उनको कुछ ना कुछ अपने बारे में सोचना चाहिए, कुछ ना कुछ करते रहना चाहिए, आगे बढ़ते रहना चाहिए।
बस यही कहूँगी। दिमाग में आया कि मैंने बहुत दिन से ब्लॉग नहीं डाला है तो क्या डालूँ। चलिए, आज दीपावली का है, घर से बाहर से घर करना पड़ता है, सभी बिज़ी है, जिसके कारण से वीडियो बन नहीं पा रहा है। तो ये कस्टमर का लड़कियाँ आई नहीं है, बच्चे हमारे आए नहीं हैं पार्लर में, तो भाई जिसका है तो काम लेना है, करना है, अर्जेंट है, देना है फॉल करके। वही बैठे बैठे लगाए, सोचे कि चलिए कुछ बातें हो जाए। तो बस आप सब भी खुश रहे, स्वस्थ रहे और शुभ पावन दिनों का, शुभ दीपावली के अवसर पे सभी लोग अपने घर में खुशियाँ मनाएं। फिर से एक बार मैं आप सभी को हमारे तरफ से हाथ जोड़ के अभिनंदन करते हैं और आप सभी को हमारे और हमारे परिवार के तरफ से हैप्पी दिवाली। नमस्ते।